बच्चा ये देखो ये क्या है। अरे हो ये तो बस वाला गाड़ी है। चलो इस गाड़ी को चला के देखते हैं चल पा रहा है कि नहीं चल पा रहा है। अरे बहुत बढ़िया चल गया। अरे हो ये भी है। ये कौन सा गाड़ी है? ये भी बस है, इसमें भी पैसेंजर है। चलो इसको भी चला के देखते हैं। चलो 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 तुम भी चलो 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 चलो। अरे ये भी चल रहा है। अरे वही ये देखो बच्चे हेलीकॉप्टर है। ओ हो अरे हेलीकॉप्टर उड़ने वाला है क्या? ओ सुई सुई उड़ेगा। चलो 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 उड़ा दो। चलो नहीं उड़ा ये। चलो इसको देखते हैं उड़ा के। चलो ये उड़ेगा क्या? हाँ ये उड़ेगा। चलो सुई करके देखते हैं। चलो सुई उड़ गया। चलो बच्चे ये भी उड़ेगा क्या? ये देखो ये बहुत मस्त है। ये हेलीकॉप्टर है। और चलते हैं आगे आगे चल के देखते हैं ये अरे ओ ये देखो बच्चों ये तो बहुत बड़ा सांप ने जहाज को हाईजैक कर रखा है। अब तो सांप को भगाना पड़ेगा। और कौन भगाएगा सांप को? चलो चलो भाला लेके आते हैं। ये देखो ये भाला है और इसको भौंक देंगे और ये भागेगा तब जल्दी से भागेगा। और डिस्कम चलो भौंक दिया। अरे भागो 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 जल्दी भागो। अरे भौंक दिया इसको। चलो ये देखो बच्चे ये बहुत खतरनाक सांप था यहाँ पे और दो हेलीकॉप्टर को हाईजैक कर लिया था। ये देखो अरे कितना बढ़िया हेलीकॉप्टर है। अरे उड़ेगा क्या? ये सुई सुई उड़ेगा उड़ेगा उड़ जाएगा। ये देखो ये भी उड़ेगा क्या? अरे ये भी उड़ेगा। चलो जाने दो। चलो और आगे देखते हैं क्या क्या है। चलो बच्चे ये देखते हैं। अरे बच्चे ये देखो ये क्या है? अरे ओहो बच्चों देखो। और एक बस दो बस तीन बस चार बस और एक हेलीकॉप्टर दो हेलीकॉप्टर। ये तो कितने के ऊपर कितने चढ़ गया है? गिनती करते हैं पहले फिर से। 1 2 3 4 5 6 है और एक के ऊपर एक चढ़ गया है। अब तो इसको मुश्किल हो गया चलना। ये तो चल भी नहीं पाएगा। देखते हैं चला के। चलो तुम चल के देखो। अरे वही बाबा ये देखो गिर गया। अब क्या होगा? ये तो सारा गिर गया। अब तो फिर से सेटिंग करना पड़ेगा क्या? अब फिर से चलेगा कि नहीं चलेगा देखते हैं। चलो इसको फिर से सेटिंग करते हैं। ऐसे रखे हुए थे गाड़ी। चलो इसके ऊपर ये रखा हुआ था। आप देखते हैं इसको भी खड़ा करके। चलो तुम भी खड़े हो जाओ। अब चलो इसको हेलीकॉप्टर को रखते हैं इस पे। चलो हेलीकॉप्टर तुम भी रह जाओ। अरे यूं बाबा ये देखो गिर गया दोबारा से गिर गया। अब नहीं होने वाला है तो चलो इसको साइड कर देते हैं। चलो चला देते हैं। चलो इसको चला के देखते हैं चलता है। हाँ ये तो चलता है। और ये गाड़ी चलता है क्या? चलो चलता है। चलो ठीक है। चलो बच्चों जब तक वीडियो को लाइक कर दो और चैनल को सब्सक्राइब कर दो। हम एक गाड़ी को उठा के और चलाने वाले हैं। देखो चल पाता है कि नहीं चल पाता है। चलो तुम देखो चल पाते हो कि नहीं। अरे ओहो ये तो गिर गया। चलो ये तो पलटी खा गया क्या? पंचर हो गया है क्या? पंचर नहीं है। चला के देखते हैं। हाँ चल तो गया। चलो इसको उठा देते हैं पहले। ये चलता है क्या? ये बाइक में चलता है। और आगे चला के देखो। हाँ आगे भी चलता है। अरे ये क्या है? ये तो है हेलीकॉप्टर। चलो हेलीकॉप्टर वाले को ओहो टक्कर मार दिया। अरे एक बस वाले ने आके टक्कर मार दिया। बच्चों देखो ये क्या हो गया। चलो दोबारा साइड कर देते हैं। चलो साइड हो जाओ तुम आगे हो।